समझ ले रे भाई, ये खाना वाना में सब एकदम मस्त रहो, सब व्यवस्था ठीक रहो, समझ ले ना। ए भैया यहाँ आओ भैया, यहाँ आओ भैया, जल्दी। अरे भैया कहाँ के है यो परल है भैया, क्या खैनी खा के परल है यो, बारात आइल है यो, कि नाम हम बताइए ना खाए। उठ भाई उठ उठ, का होलो रे भाई? अरे भाई हाँ भाई, कहाँ घर हो बोल पहले, घर अरे कहाँ? भाई रेला गया हाँ तो का खिले है? खैनी खाई ले यहाँ दे खैनी हो का खेले रे? का खिले है? खैनी खाए के बेरे? अरे रुक रहा बात कर दे रे। मार सारे नहीं थे। अरे अच्छा घर कहाँ ये बतला पहले। डाल्टन गाछ डालते गए तो यहाँ का करे आइले? बारात आइली। तब बारात में ना तो रहेला चाहतो, तू यहाँ का करे आइले? अरे भाई नासा चढ़ गलो तेने आ गेली। कहाँ घर हो? डाल्टन कहाँ घर हो? रेला अभी भोसड़ी तू डालते गए अभी रहेला कहले। मारा एकरा का खाए करे भाई बतला तू। अरे खैनी गुटका खा के परल है, हम एकरा पहचानत है ये नहीं खियाए। कहाँ गए रे? अरे उठ ना रे ऐसे रे, हट हट। अरे खाएंगे रे, तेरा भी दे यहाँ। बोलने था हमारे घर जालवा भाई। अरे भैया घर चल बा लिया चाहे दो भैया। अभी बढ़िया लागत हो कि नहीं लागत? अब बढ़िया थोड़ी महिन लागत बा जाए दो। कैसे लागत हो? थोड़ा मोड़ा बढ़िया लागत बा जाए दो, खैनिया दे खा ले करहूं लागत ना। फिर खैनी का अरे भैया दे रुक ना, अभी रुक ना, अभी रुक तू। अभी चल तोरा अभी घर जाला हो ना? हाँ भैया ठीक, घर जाला हो। चल अभी पहले माथा उता धोले, तब तोरा हम घरे पहुँचा दे, ठीक ना? चल उठ जल्दी। अरे उठ बे। भाई यहाँ पे क्या हो रहा भाई, ये कहाँ फंस गया भाई?